है, देखो कोटिंग उड़ानी है पहले, या आप चाकू से भी कर सकते हो। ठीक है, चाकू से बहुत मुश्किल है, इससे आसान है। ऐसे कटेगा, ठीक है। उसके बाद आपको ये इस तरफ मूव करना है। चाकू का है, चाकू उससे नहीं कट जाएगा? उससे लेंथ कम हो जाएगी। पूरा काटना नहीं है हमें, इससे हमें सिर्फ छिलना है थोड़ा। ताकि निकल जाए ना। हाँ, ताकि ये नेकेड हो जाए। बस तो लाइट ना उस ठीक है। ठीक, बस ये तारे और ये पॉइंट टच ना होना चाहिए, वरना पूरा ब्लैक हो जाएगा कैमरा। इसके बाद मैंने आपको बीन्स ही दिया था, एक्स्ट्रा जो हमने दिया था ना उससे। हो।